नमस्कार दोस्तों, चटपटी दुनिया में आपका एक बार फिर से स्वागत है। सर्दी का मौसम है और सर्दी के मौसम में अक्सर सर्दी जुकाम खांसी से हम लोग परेशान रहते हैं। खासकर बच्चों को सर्दी जुकाम काफ़ी जल्दी लगती है। सो उसको ध्यान में रखते हुए हम एक बहुत ही बेहतरीन तरीके से सर्दी जुकाम ठीक करने के लिए एक देसी दवा बना रहे हैं। दवा कह सकते हैं इसे, क्योंकि इसमें हमने लिया है गुड़ के साथ लिया है अजवाइन के साथ लिया है अदरक के साथ लिया है हल्दी, कच्ची हल्दी, क्योंकि कच्ची हल्दी में कोई मिलावट नहीं होती है, गुड़ में भी कोई मिलावट नहीं है, अजवाइन देखने में सही लग रहा है। ठीक है, तो इससे हम लोग अभी एक देसी दवा बनाएंगे जो कि सर्दी खांसी में काफ़ी कारगर होगा। खासकर अभी सर्दियों का मौसम शुरू ही हुआ है और मेरी 4 साल की बेटी है जो कि काफ़ी परेशान रहती है सर्दी जुकाम के लिए। तो उसी को देखते हुए मुझे ये तरीका जो मुझे बचपन में मेरी माँ मेरे ऊपर आजमाया करती थी, आज मैं आप लोगों से भी साझा करने जा रहा हूँ और मैं इसे अपने बेटी के लिए बना रहा हूँ। ठीक है, तो सबसे पहले आप अदरक को अच्छे तरह से साफ कर लीजिएगा, क्योंकि अदरक में काफ़ी मिट्टी होती है, इवन हल्दी में भी काफ़ी मिट्टी होती है। तो अदरक और हल्दी को अच्छे से साफ कर लीजिएगा। बाकी गुड़ को बारीक कर लेंगे ताकि ये आसानी से मिल जाए। और अजवाइन की मात्रा अपने हिसाब से, क्वांटिटी के हिसाब से रख लीजिएगा। उसके बाद हम क्या काम करेंगे कि फर्स्ट अदरक को ग्रेड करेंगे। ये अदरक को हम ग्रेट करते हैं बारीक एकदम, ताकि इसका रस निकाला जा सके। ठीक है, फिर इसी तरह से हम लोग हल्दी को भी ग्रेट करेंगे। ये देखिए, हमने अदरक और हल्दी को ग्रेट कर लिया है। अब हम इसका जूस निकालेंगे। ठीक है, अब यहाँ पर हम इसका जूस निकालते हैं दोनों का। और काफ़ी जूस निकल रहा है। एक बार जूस निकाल कर इसका हम फिर से इसे जूस निकालने के बाद, ये मैंने जूस निकाल लिया है, काफ़ी हद तक सही है। ठीक है, इसके बाद हम इसे धीमी आंच पर पकाएंगे। ये मैंने इसे चढ़ाया, ये देखिए इस टाइप का बर्तन लेंगे। ठीक है, इसमें फिर गुड़ डालेंगे, फिर उसके बाद इसमें अजवाइन भी डाल देंगे। ठीक है, उसके बाद इसमें हम ये जो है हमने अदरक का जूस और हल्दी का जूस डाल दिया। अब इसे मैं 5 मिनट तक पकाऊंगा ताकि अच्छे से पक जाए। मैं इसे पका रहा हूँ, ये 5 मिनट तकरीबन हो चुका है। और ये देखिए इसका कलर और गुड़ भी का मिक्स हो गया है, सारी चीज़ें अच्छे से मिक्स हो गई है। अब इसे हम थोड़ा सा बंद कर देंगे और इसे ठंडा होने के बाद हम जार में डालते हैं। अब इसे हम जार में डालते हैं, ये पक चुका है बिल्कुल। इसे हम जार में डालते हैं और इसे ढक्कन लगा कर रखेंगे। और एक बार देख लीजिए कि कितना देना है, जस्ट इतना, 1 चम्मच सुबह 1 चम्मच शाम, अपने बच्चे को या किसी को भी जिसे भी सर्दी खांसी या ठंड के समय में वैसे भी ले सकते हैं इसे। ये आपको पूरे ठंड सर्दी खांसी से दूर रखेगा। अगर आपको वीडियो अच्छा लगे तो शेयर कीजिए, दूसरों को भी बताइए और हमारे YouTube चैनल को भी सब्सक्राइब कीजिए। धन्यवाद।